स्वागत है आपको कुछ योग सर्वकल्प चिकित्सालय के रिसर्च प्रोग्राम 44 में। क्या नाम हो गया मैम आपका? श्वेता वर्मा हुआ जी। आपको क्या दिक्कत था? दिक्कत था कि 2-3 महीने से मेरे को खांसी था जी जैसे वो लगातार वाली खांसी होती है ना, वो खांसी थी। जी तो फिर आपसे ट्रीटमेंट लिए। जी आपने हमको लगता है 5 से 10 मिनट का कुछ ट्रीटमेंट किया। जी तो उसके बाद भी 2-3 दिन तक खांसी रहा, लेकिन फिर अचानक एक सप्ताह बाद हमें रिलीफ रियलाइज़ किए कि हमको रिलीफ है और खांसी अब आज तक हमको उस तरह का खांसी नहीं हुआ जो पहले रेगुलर होता हाँ, जैसे रेगुलर होते रहता था। तो वो थेरेपी आपको काम किया? काम किए, बिल्कुल संतुष्ट है? हाँ, बिल्कुल संतुष्ट। थैंक यू।